जागे जागे रहते थे, खोए खोए रहते थे, करते थे प्यार की बातें। कभी तन्हाई में कभी पुरवाई में होती थी रोज मुलाकातें। तेरी इन बाहों में तेरी पनाहों में मैंने हर लम्हा गुजारा। तेरे इस चेहरे को चांद सुनहरे को मैंने तो जिगर में उतारा। कितने तेरे करीब था